ربنا هو الإله ما اصطفاه الواحد الحي كذا المليك. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم ثلاث كفارات وثلاث درجات وثلاث منجيات وثلاث مهلكات أو كما قال صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم. نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے, نام محمد سے دلوں کو سرور ملتا ہے, نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے. نصیب کیسا ہی ہو, شاعر کہتا ہے کہ برے سے برے نصیب والا کیوں نہ ہو, نصیب کیسا ہی ہو نام محمد لے کر خدا سے جو مانگو ضرور ملتا ہے. میرے انتہائی قابل احترام بھائیو دوستو بزرگو, موت ایک اٹل حقیقت ہے, چاہے وہ مسلمان ہے چاہے وہ غیر مسلم ہے. رب نے اس کائنات کو فنا کرنے کا بنانے سے پہلے ہی فیصلہ فرما دیا, کل من علیہا فان ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. جو بھی اس کائنات کے اندر ہے ہر ایک نے فنا ہونا ہے. ویبقا وجہ ربک ذو الجلال والاکرام, باقی رہنے والی ذات صرف اللہ کی ہے. جب قرب قیامت ہوگا تو اللہ کی طرف سے سور پھونکا جائے گا تو ساری کائنات تباہ ہونا شروع ہو جائے گی. فَإِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ فَإِذَا جَاءَتِ الطَّامَّةُ الْكُبْرَى. ہر کوئی کپڑا کاٹ رہا ہے, کوئی سکول جا رہا ہے, وہ کدھر جا رہا ہے, وہ کچھ کر رہا ہے, سب وہیں ڈھیر ہوتے چلے جائیں گے. جب سب کائنات ختم ہو جائے گی تو اللہ پوچھیں گے اسرائیل علیہ الصلوۃ والسلام سے من باقی, باقی کون بچا؟ تو اسرائیل علیہ الصلوۃ والسلام عرض کریں گے اللہ اوپر تو باقی, نیچے تیرے عرش کے اٹھانے والے مقرب فرشتے باقی. تو اللہ فرمائیں گے ان کو بھی موت دے دو. تو اللہ کا عرش اللہ کی بارگاہ میں سفارش کرے گا یا اللہ ان کو تو چھوڑ دو. تو اللہ جلال میں فرمائیں گے اس کو فقط كتبت الموت على من كان تحت عرشي. خاموش ہو جاؤ, میرے عرش کے نیچے جو شے بھی ہے اس نے مرنا ہے, فنا ہونا ہے. پھر اللہ پوچھیں گے من باقی ہے؟ اسرائیل اب بتا اب کون باقی رہ گیا؟ کہ اللہ اوپر تو باقی, نیچے میں باقی. اللہ فرمائیں گے مجھ تو بھی مر جائے. تو میں اس وقت احساس ہوگا کہ جان نکالتے وقت کیا بیتتی ہے. دعا کریں کہ اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرمائے. اور خاتمہ ایمان پہ فرمانے کے لیے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جو رہنمائی فرمائی ہے, کاش ہم اس کو پلے باندھ لیں تو رب کعبہ کی قسم سارے مسائل ہی حل ہو جائیں. کیا فرمایا؟ اللہ نے میرے آپ کے آقا کو ایسی خوبیوں والا بنایا, ایسی صفات والا بنایا کہ روایات رہتا ہے کہ لو یمر الی جنب السراج لم یطف من سکینتہ. کہ شان اور وقار اور عاجزی اور تواضع اتنی ہے کہ اگر چراغ کے اوپر بھی پاؤں آ جائے تو بجھنے نہ پائے. عاجزی اتنی, تواضع اتنی, اور رتبہ اور شان اور مقام کتنا بیان فرمایا. فکانا قاب قوسین او ادنا ثم دنا فتدلا. فکانا قاب قوسین او ادنا. رب نے اتنا اپنے قریب بلا لیا کہ جیسے آمنے سامنے کو بیٹھا ہوتا ہے اس سے بھی زیادہ قریب بلا لیا. تیر کمان کا کیا آپس میں فاصلہ ہوتا ہے, اس سے بھی زیادہ قریب بلا لیا.
ये शान अल्लाह ने मेरे आपके महबूब अलैहिस्सलाम को अता फरमाई। सारी कायनात से कहा मुझे राजी करो, महबूब की वाली यही फरमाया तुझे राजी करना है। वला सौफ युअतीका रब्बुका फतरदा, ऐ मेरे महबूब हम आपको इतना अता करेंगे कि आप हमसे राजी हो जाए। तो मेरे आपके आका अलैहिस्सलाम उस मौके पे भी रब से क्या मांग रहे हैं, अगर ये बात है कि मुझे इतना अता किया जाना है कि इतना किसी को भी नहीं अता किया गया, घर में फकर व फाका चल रहा है, आप ताइफ के पत्थर खा के नहीं रोए, ताइफ के पत्थर खाए और नहीं रोए, और यहाँ घर में फाका चल रहा है, अम्मी जान अम्मा फातिमा को जब आप अलैहिस्सलाम मिला करते थे तो हमेशा माथे पे बोसा दिया करते थे, बेटियों से खूब प्यार किया करें। मेरे आपके आका ने फरमाया जिसको बेटी की वजह से जिंदगी में एक मर्तबा भी तकलीफ पहुंची उसके पल्ले कोई नेकी नहीं है, मैं अल्लाह का मुस्तफा गारंटी देता हूँ ये जन्नत में जाएगा। ये इतनी बड़ी नेमत है। मनि बतुलिया मिन हाजिल बनाति बिशै कुन्ना लहू सितरन मिनन नार, इसके जहन्नम से बरात के लिए इतना ही काफी है कि इसको बेटी की वजह से तकलीफ पहुंची। कुर्बान जाइए रहमतुल्लिल आलमीन पर, हजरत फातिमा का जब भी मिलते माथा चुमा करते थे और यूं सर सीने से लगा लिया करते थे, और जब बीमार हो गए उठने की हिम्मत ना हुई तो अपनी बेटी से कहा वही अमल तू कर जो मैं तेरे साथ किया करता था, तो अपना माथे पे बोसा दिलवाया। घर गए पूछा बेटा क्या हाल है, काबा जान पहले तो भूख ने सताया था, अब भूखे रह रह कर बीमारियां भी घर कर चुकी हैं, अब हिम्मत नहीं है, जिस्म में सख्त नहीं है। तो वो अल्लाह के महबूब जो ताइफ के पत्थर पड़े जब, तो पूरी कायनात बकत अलैहि समा वल अर्ज, सातों जमीन भी उस दिन रो पड़े, सातों आसमान भी रो पड़े। इतना बड़ा हादसा, इतना बड़ा सानेहा, लेकिन इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस मौके पे भी नहीं रोए, और यहां जब बेटी को सीने से लगाया और कहा बेटा क्या हाल है और ये बच्चे क्यों रो रहे हैं, इनको रोने मत दिया कर, जब हसनैन करीमैन रोते हैं तो मोहम्मद मुस्तफा का दिल भी रोता है, इनको रोने मत दिया कर। क्या रसूल अल्लाह फकर फाके से आगे काम बढ़ चुका है, बीमारियां घर में आ चुकी हैं, तो आपने फरमाया उस मौके पे भी रोते हुए अपनी बेटी को अपने नवासों को कुछ नहीं दिया, उस वक्त भी मुझे आपको कुछ दिया, कब मेरी उम्मत तक ये दीन पहुंच गए। वो मुझे आपको रहनुमाई फरमा रहे हैं। मैं एक हदीस सुना के बात खत्म करना चाहूंगा। उस हदीस में आपने 12 चीजें बयान फरमाई हैं, उन्हें तीन चीजें तो वो हैं जो इंसान के बड़े से बड़े गुनाह के कफारे का जरिया बन जाता है, सलासु कफारात। तीन चीजें वो हैं जो इंसान वो तीन काम करता रहेगा उसके बड़े से बड़े गुनाह माफ होते रहेंगे। तीन चीजें वो हैं जो इंसान के जन्नत में बड़े से बड़े दर्जे का जरिया बनती चली जाएंगी चीजें, और हत्ता के वो अकालेही सलातो सलाम के कदमों तक पहुंच जाएगा। और तीन चीजें फरमाया दुनिया और आखिरत में तुम्हें निजात दिला देंगी, और तीन चीजें तुम्हें दुनिया और आखिरत में तबाह बर्बाद कर देगी। पूछे गए या रसूल अल्लाह तीन चीजें जो इंसान के बड़े से बड़े गुनाहों के कफारे का जरिया है वो क्या है, तो आपने सबसे पहली चीज फरमाई इस बाबुलू की सवारत, जब दिल ना कर रहा हो, सख्त सर्दी हो, पानी भी ठंडा हो, फिर भी जब तुम अल्लाह के लिए वुजू करते हो तो ये तुम्हारे बड़े से बड़े गुनाहों का कफारा बन जाता है। नंबर दो, इंतजार सला बाद सला, जो तुम नमाज के बाद, अभी जुमे की नमाज पढ़ी, अभी असर का अल्हम्दुलिल्लाह जितने बैठे हैं सबको इंतजार है कि अभी हमने कौन सी नमाज पढ़नी है, असर पढ़नी है, फिर मगरिब का इंतजार, जैसे खाने का इंतजार होता है, पानी का प्यास लग जाए, कपड़े का, घर जाने का, यूं फरमाया इंतजार हो कब अजान हो रब से मुलाकात के लिए। और तीसरे नंबर पे फरमाया वतिलावतुल कुरान,
कुरान पाक की तिलावत से इंसान के दर्जात बड़े बड़े गुनाहों का कफारा बनता है। तीन चीजें इंसान के बड़े बड़े गुनाहों का कफारा। नंबर एक, सख्त सर्दी में वजू करना। नंबर दो, नमाज का इंतजार करना। और नंबर तीन, तिलावत यहां नहीं है, दूसरी जगह। यहां पर फरमाया नक़लुल अक़दामी इलल जमाआत, कोशिश करता है मेरा वो उम्मती कि जमात के साथ नमाज पढ़ूं, बाजमात नमाज पढ़ूं। ये तीन काम जो करेगा, अल्लाह उसके बड़े से बड़े गुनाहों को माफ करते चले जाएंगे, माफ करते चले जाएंगे। लेकिन गुजारिश हो, नमाज की सिफत के ऊपर हमने अपनी बकिया जिंदगी को लेकर आना है। क्या मतलब? जैसे नमाज में अपनी मर्जी नहीं चलती, नमाज के बाद भी अपनी मर्जी नहीं चलानी, ये मतलब है नमाज कायम करने का। कौन है बात में हुक्म? अक़ीमुस्सला, नमाज कायम करो। जैसे नमाज में हराम तो छोड़िए, हलाल भी छोड़ देते हैं। पानी पीना हलाल है लेकिन छोड़ देते हैं, खाना खाना हलाल है लेकिन छोड़ देते हैं। ऐसे फरमाए नमाज के बाद कम से कम हराम को तो छोड़ दो, ये मतलब है। तीन चीजें इंसान के बड़े से बड़े गुनाहों का कफारा बनेगी। नंबर एक, सख्त सर्दी में वुजू करना। नंबर दो, नमाज के इंतजार में रहना। और नंबर तीन, नक़लुल अक़दामी इलल जमाअ, हमेशा कोशिश करना कि बाजमात नमाज पढ़ना। इस पे जो कदम उठते हैं सर्दी में, गर्मी में, बीमारी में, सही उम्र फरूक रजी अल्लाह तआला को जब तीर लगा और जब खंजर मारे गए तो छह जगह से पेट जख्मी हुआ और आंते बाहर को आ गई। तभी जब दूध पिलाया गया तो दूध उन आंतों से बाहर आ रहा था, कोई गुंजाइश नजर नहीं आ रही। वही हुआ कि चंद दिन के बाद इंतकाल फरमा गए। तो कहा गया क्या बेहोशी की हालत है, सिर्फ नमाज में इतना कहा अस्सला अमीरुल मोमिनीन अस्सला, नमाज का वक्त बन चुका। तो यूं खड़े हुए जैसे कोई जख्म है ही नहीं। इमामुल अंबिया मर्द वफात के अंदर है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और नमाज का वक्त होता तो सहारा लेकर, पाँव में हिम्मत नहीं है कि नीचे रखा भी जा सके, घिसे हुए नमाज के लिए जा रहे। उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला को जब खंजर मारा गया, फजर की नमाज हो रही है, उस हालत में भी, हालांकि इमामुल अंबिया फरमा रहे मेरे बाद नबी होता तो उमर फारूक होता, इतनी बड़ी शान। सहाबा को भी इस बात का पता है कि ये वो हस्ती है कि जिसकी जुबान पे अल्फाज बाद में होते हैं, कुरान पहले बन के आ जाता है। क्या शान उस हस्ती की, उनको खंजर लग रहा है, एक सहाबी ने भी नमाज नहीं पढ़ी, तड़प रहे। और मुआज बिन जबल रजी अब्दुर्रहमान बिन औफ का यूं बाजू पकड़ा और पकड़ के उनको आगे कर दिए कि नमाज पूरी करवाओ। नमाज के बाद आके देखा गया क्या हो गया। पढ़ो हर दम दुरूद उन पर, लियाकत हो तो ऐसी हो। अहले बैत के ऊपर क्या शायर ने खूब कहा, आप भी मेरे साथ पढ़िएगा शेर के आखिर में, ऐसी हो। पढ़ो हर दम दुरूद उन पर, लियाकत हो कैसी। अली बाबा नबी नाना शराफत हो, सर सजदे में रख के यूं सुनाया कलामुल्ला, सर सजदे में रख कर सुनाया कलामुल्ला, फरिश्ते भी हुए हैरान तिलावत हो। उस हालत में भी ना तिलावत को छोड़ा, ना नमाज को छोड़ा, ना अदल के दामन को छोड़ा। मुझे आपको भी तौफीक अता फरमाए कि हम तीन चीजों का से नियत करें, तैयार करें कि घर से तब निकलेंगे जब हम फजर की नमाज पढ़ चुके हों, वरना खुदा ना खासा अगर लेट उठे हैं तो तौबा भी करें, इस्तिगफार भी करें और दो सुन्नतें दो फर्ज पढ़ के फिर घर से निकलें, और साथ थोड़ा सा कुछ तिलावत का भी एहतमाम थोड़ा थोड़ा शुरू करें। कम से कम एक सतर तो पढ़ सकते हैं कि नहीं पढ़ सकते, इसकी तो बिस्मिल्लाह की है, इसकी बरकत देखें फिर आप। आज एक सतर, कल दो सतरें, कल तीन सतरें, आसर सब बढ़ती चली जाएगी। शुरू तो करें, एक लफ्ज़ से शुरू करें। कौन कौन नियत करते हैं कि आज के बाद घर से तब निकलेंगे, नियत तो कर लो भाई, शायद अभी बुलावा आ जाए, पता नहीं मैं बात भी पूरी कर सकूं या आप सुन सके या ना सुन सके मेरा बुलावा। इमामुल अंबिया फरमा रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि मैं आंख खोल के बैठा हूं, मैं उम्मीद नहीं करता कि आंखों को बंद भी कर सकूं।
जो आंख जबकते ना, आंख बंद की है तो खोलने की उम्मीद नहीं करता, लुकमा हाथ में लिया है निगलने की उम्मीद नहीं करता, सलाम एक तरफ फेरा है तो दूसरी तरफ सलाम फेरने की उम्मीद नहीं करता। तो तीन चीजें इंसान के बड़े से बड़े गुनाहों का कफारा है, एक सर्दी में वुजू करना, दूसरा नमाज के लिए कदम उठाना, जमात बाजमात नमाज पढ़ना, और तीसरे नंबर पे नमाज के बाद इंतजार है कब अजान होनी है और हमने जाना है। तीन चीजें इंसान के दराजात की बहुत बड़ी बुलंदी का जरिया, इताअ व ताअ, इफ्शाउ सलाम व सलातु बिललैल व नासु नियाम, लोगों को खिलाना पिलाना और हर एक को सलाम करना, जिसको जानते हैं या जिसको नहीं जानते हर एक को क्या करना, सलाम करना। सब आज से नियत फरमाएं कि आज के बाद फोन पे हेलो का मतलब ही मुखातब करने है, कहीं उसका कहीं तर्जमे निकालने हैं, और दोस्ती भी जो ना भी हो वो कतर नजर, लेकिन हेलो से मुखातब गैरों का अंदाज है, अस्सलाम वालेकुम से मुखातब किसका अंदाज है, हमारे आका का अंदाज है, मुसलमानों का अंदाज। आज के बाद हमने किसी को भी मुखातब करना है चाहे फोन पे चाहे वैसे, तो ओए करने के बजाय अस्सलाम वालेकुम भाईजान क्या कहना है, जरा सारे फरमा भाईजान। इससे फरमाया इंसान की छोटी छोटी चीजें हैं, कुर्बान जाइए रहमत लिलआलमीन पर, कोई लंबा चौड़ा दीन इतना मुश्किल करके बिल्कुल नहीं, तीन तीन चीजें इनको अपना लो, तुम्हारे बड़े से बड़े गुनाह माफ हो जाएंगे, ये तीन चीजें अपना लो जन्नत में दर्जे बुलंद हो जाएंगे, ये तीन चीजें अपना लो दुनिया आखिर में निजात मिल जाएगी, आसानियां मिल जाएंगी, राहत मिल जाएगी, आफियत मिल जाएगी, और इन तीन चीजों से बच जाना वरना तुम्हें तबाह कर देंगे। जो अपना लेगा मौज करेगा, नहीं अपनाएगा अपने नुकसान करेगा। सख्त सर्दी हो और मैं आप कंबल ना लें गर्म कपड़े ना पहने तो किसी का क्या नुकसान करेंगे, किसका नुकसान करेंगे? सख्त भूख लगी हो खाना ना खाएं तो किसका नुकसान करेंगे? तो तीन चीजें इंसान के दराजात की बुलंदी का जरिया है। नंबर एक, हर एक को खिलाना पिलाना खुशी के साथ खिलाया पिलाकर, मेहमान जब आता है तो अकेला आता है, जब जाता है तो उस घर की 100 तरह की बलाएं मुसीबतें टेंशनों को अपने साथ लेके जाता है, निकलवाने का जरिया बनता है। मेहमानों के आने पर परेशान ना हो जो, और अच्छा अल्लाह अगली गुजारिश भी कर दो, हम कहीं मेहमान बन के जाते हैं और वो गरीब आदमी कुछ पेश करता है, उसके पास हैसियत इतनी है, तो हमारी तबीयतों में बोझ आना शुरू हो जाता है, ऐने जोगा है नहीं तो उन्होंने बुलाया कर तो क्यों नहीं, बोझ आता कि नहीं आता। ये इंसान की तबाही है, ये आज के बाद हमने अपनी तबीयत में बोझ नहीं डाला, चाहे हम खास तौर पे ससुराल जाते हैं उतर जाके साढ़े नफरे नहीं मौके उनको अपने वालदैन की तरह, बोले जैसे आपके बाकी बच्चे मैं भी आपका बच्चा हूँ, मेरे लिए कोई तकल्लुफ नहीं करना, मुझे इससे ज्यादा खुशी होगी, आप करके तो देखें, फिर देखें आपके लिए, आप दूसरों के लिए आसानी करें, देखिए रब आपके लिए क्या क्या आसानी करेगा, क्या खा लेंगे ज्यादा ज्यादा, 10 तरह की आइटम भी ले आए खाना तो उतना ही, एक दो रोटी के मकदार में अगले को अजाब में डाल दिए, अगले को मुसीबत में डाल दिए, और फिर अपना माइंड बना लेते हैं, फिर आगे बातें करते हैं, मैंने उन्हें किसी खाते ही नहीं लिया, मुझे चाह पानी नहीं पूछा, मुझे फलां छोड़ दे, कुछ नहीं इसमें सिवाय नफरतों के, कुछ नहीं निकलेगा। और हत्ता के यहां तक फरमाया, मिसाल के तौर पर आप मेरे पास आ गए, आप बड़ी शान वाले, मैं गरीब आदमी कमजोर आदमी, यार मैं ना जी सही खिदमत नहीं कर सकिया, मेरे को ऐसे जगह होता तो मैं भी कुछ कर, ये रब की नियमतों की मैं शुक्री कर रहा हूँ, रब ने जितनी तुझे तौफीक भी कर रहा है अल्लाह का शुक्र अदा कर, ये भी ना तो क्या करता, दोनों गुनाहगार होते हैं, करने वाला भी करवाने वाला भी, जो है तकल्लुफ से अपने आपको निकाले बाहर, इन तकल्लुफात ने तबाह कर दी। खाना खिलाना जो सादा सिंपल है, वाह शराज तेरी दावत शराज सुना होगा जी, हाँ जी मेरी साहब, एक आम मुहावरा बोला जाता है, वाह शराज तेरी दावत शराज, क्या मतलब, उस सादा सिंपल खाना होता था। इमामुल अंबिया एक दफा आए, एक सहाबी थे, वो घर से समोसे पकोड़े बनाकर तो
ला के बैठ गए, बेचा करते थे। तो इमाम अल-अंबिया आके इस तरफ से आए और साथ बड़े बड़े जर्नैल सहाबा मौजूद, जो पूरी दुनिया का कमांड संभालने वाले और दीनी एतबार से भी सबसे ऊपर, वो साथ मौजूद। आप यूं नीचे बैठ गए, वो उधर मुंह करके बैठे हुए, आप पीछे से तशरीफ लाए और उसके बिल्कुल पीछे बैठ के उनकी आंखों में यूं हाथ रख दिया और थोड़ा सा अंदाज बदल के बोला, नाना ना कौन हूं मैं? तो आगे से रोते कहने लगा, यार रसूलल्लाह, मेरे जैसे फकीर से आपके अलावा कौन मोहब्बत कर सकता है? वला यहतल मस्कीनन लिफक्रिही, मेरे आपके आका की मुस्तकिल ये सुन्नती कभी किसी मिस्कीन की हकारत दिल में नहीं लाई उसके फकर व फाका की वजह से। साड़ियां सलूटें आती होते वायदा जितने को गए होता है या पैसा टिकी जाता नजर को नहीं आती, अपने रिश्तेदार के होना अगर वाकई मजे वाले जिंदगी गुजारनी हर एक से प्यार करे। मेरे आपके आका युजीबुल्लाह अल अब्द वल हर, गुलाम की दावत भी कबूल किया करते थे, आजाद की, अमीर की भी, गरीब की भी, जो बुलाता चले जाते थे। अपने आप को इस लेवल पे ला, हमने इतने तकल्लुफात के निजाम में डाल दिए, ना कोई दावत करने के लिए तैयार, ना कोई आने के लिए तैयार। इसको सादा लाए, जब ये चीजें कुछ अर्सा पीछे चले गए क्यों जी बुजुर्गो, तो बड़ी ये सादगी नजर आती थी, मोहब्बतें नजर आती थी। जिस घर में खाना बनता था तो वो दूसरे घरों में भी जाया करता था। ये जब से बुखल की अलमारियां हमारे घरों में आ गई ना, फ्रिज को हमारे उस्ताद मोहतरम फरमाए बुखल की अलमारी है, पहले जो पकता थी वो तकसीम हो जाता था, वो उतना ही वाड़ी जाओ सबको खराब करके बाहर सुटना देना नहीं किसी ने, फिर इसलिए हमारे ऊपर भी दरवाजे बंद हुए। तो खिलाना पिलाना, इताम ताम, इरशाद सलाम, हर एक को सलाम करना, और कोशिश किया करें अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, तीनों लफ्ज बोला करें, इससे 30 नेकियां मिलती हैं। और फरमाया जो 25 दफा सलाम में पहल करता है अल्लाह ताला उसको तकब्बुर जैसी बीमारी से निजात अता फरमा देते हैं, तकब्बुर जैसी बीमारी से निजात अता फरमा देते हैं। और तीसरी चीज समय जो दराजात की बुलंदी का जरिया है, सलातु बिललैल वरना सुनिया, रातों को उठ के उस वक्त रोना रोना जब लोग सो रहे हो। आज हमें फर्ज नमाज की तौफीक नहीं मिल रही, रातों के रोने रोने की खास तौफीक मिलनी है। और एक कायदा को भी अर्ज कर दूं, जो बंदा दूसरों की कमियां देखता है, अल्लाह ऐसे बंदों को फर्ज नमाज तिलावत अपनी इबादत से महरूम कर देते हैं। और बाज़बा वो पढ़ता हुआ नजर आएगा, उसको इन आमाल की नूरानियत नहीं मिलेगी जो दूसरों की कमियां दिल में लाएगा। इसलिए हाथ जोड़ के दरख्वास्त है कि सब इस बात की नियत करें कि अपने अंदर से इस बीमारी को खत्म करना है। तीन चीजें जो दुनिया आखिर में आप अलैहिस्सलाम की वैसे तो हर बात ही निजात का सबब और जरिया है, लेकिन जिसको खुद मेरे आपके आका फरमा रहे हो कि तीन चीजें इंसान की निजात का बहुत बड़ा जरिया और सबब है, बाकी पीछे क्या रह गया? पूछे गया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो तीन चीजें हैं क्या जिसमें दुनिया आखिर की निजात छुपी हुई है? तो आपने सबसे पहली चीज फरमाई, फल अज्द फिल गज़ब वल रज़ा, हमेशा अपने गुस्से को कंट्रोल करना, चाहे गुस्से के आलम में हो खुशी के आलम में हो, एतदाल इख्तियार करना, अदल का दामन न छोड़ना, गुस्से में आके आपे से बाहर ना हो जाना। दो हफ्ते पहले डिस्ट्रिक्ट जेल लाहौर में मेरा बयान था, तो मैंने कैदियों से पूछा, भाई गुस्से की वजह से कौन कौन अंदर आया हुआ है? तो 70-80% हाथ यूं खड़े हुए। आपसे पूछा जाए आपके घरों में लड़ाई किस किस घर में मौजूद है इस गुस्से के? कल मेरे शहीद का मुझे फोन आया, बेचारा रो पड़ा, कहने लगा उस्ताद जी 10 लोग आए हुए हैं फतवा पूछने के लिए, और 10 के 10 गुस्से की लपेट में आए हुए हैं, 10 के 10 ने ही अपनी बीवियों को 3-3 तलाकें दी हुई, मुख्तलिफ बीवी को उन्होंने को इकट्ठा किए हुए इस्तेमाल मसला पूछने, हाँ जी आपका क्या मसला है? 3 तलाक दे दिया, कड़ा की 3 तलाक, 3 तलाक, 3 तलाक,
तीन तलाकें देना शरीयत ने हराम करार दिया है, जैसे कत्ल करना हराम, तीन तलाकें इकट्ठी देना भी हराम। आप अलैहिस्सलाम के सामने मुकदमा है, या रसूलल्लाह इस बंदे ने तीन तलाकें दे दी, तो आपके चेहरे का रंग बदल गया और गुस्से से फरमाया, अभी मैं तुम्हारे बीच में हूं, अल्लाह की किताब का मजाक उड़ाया जा रहा है, क्या हो गया तुम लोगों को? यानी सहाबा इस गुस्से की कैफियत को देख के इतना परेशान हो गए कि एक सहाबी ने तो तलवार निकाल ली, या रसूलल्लाह इजाजत दीजिए मैं इसका सर कलम कर दूं। इतना नापसंदीदा अमल, और हम जहालत की वजह से सीखने को अपना ऐब समझते हैं, ना कोई कारोबारी मसाइल पूछता है, ना कोई माशरत में रहने वाला, ना मईशत में रहने वाला, ना तिजारत करने वाला, ना अदालत की कुर्सी पे बैठने वाला, ना सियासत की कुर्सी पे बैठने वाला, बैठने का शौक है, पूछने का शौक नहीं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने पांच उसूल बयान फरमाए, माजत के साथ आप पूरे पाकिस्तान के हुक्मरानों को इकट्ठा करें, शायद पांच में से एक भी ना आता, ऐसे कई उसूल बयान फरमाए। अल्लाह का वास्ता किस रविश पे हम चल पड़े हैं। कभी कारोबार मत करना, कारोबार हुक्मरान को इजाजत दी थी। अबू मूसा अशअरी गवर्नर थे, उनके नौकर ने तिजारत की, मैं से तुम्हें फेवर मिलेगी और ये फेवर इस्लाम ने गाली दी, तुम्हें जो हुकूमत की तरफ से वजीफा मिला उसे मैं गुजार करूं। आपको आपका पुराना कारोबार बिजनेस चल रहा अलग बात है, लेकिन मौजूदा दौर में होके और तुम उस वक्त हाजिर सर्विस हो, एक जज हो या काजी हो या गवर्नर हो या सियासत में को बड़े हो, तो तुम्हें बिजनेस की इजाजत नहीं है। यहाँ तो उल्टी गंगा पैरी इंतजार किया जाता है, तो दो फीट रुपए की खोल के कारोबार कर लिया, फेवरा लबड़ नहीं, इसलिए तो तबाही की तरफ जा रहे हैं। मना तब ला तश्तरी वला तबी वला तरतशी, मौजू दूसरा चला जाएगा। मैं उस हदीस को पूरा करके बात खत्म करना चाहूंगा। आज हमारे जुमे का मौजू यही था कि अदल के ऊपर हुक्मरानों को करना क्या चाहिए और शरीयत ने क्या निजाम दिया है। अभी क्योंकि मैंने जो हदीस शुरू की थी उसी को पूरा करके बाद वक्त काफी हो चुका है, असर का वक्त करीब है, बल्कि फिर कभी करेंगे। तो तीन चीजें निजात दिलाने वाली हैं। पहली चीज, अपने गुस्से को कंट्रोल करना, चाहे खुशी में हो चाहे गुस्से में हो, किसी हालत में भी गुस्से से आगे पीछे मत होना। तो मैं जो मर्द अपनी बीवी की कड़वी कुशाली को बर्दाश्त कर लेगा, अल्लाह इसे सब्र अय्यूब वाली नूरानियत अता फरमाएंगे। जो बीवी अपने खावन की कड़वी कुशाली को बर्दाश्त कर लेगी, हजरत आसिया वाली नूरानियत अल्लाह इसको अता फरमाएंगे। तो पहला उसूल ये, इतना मेरा दिलचस्प मौजू है जो खास तौर पे गुस्से को कंट्रोल करने वाला, अल्लाह मुझे भी कंट्रोल करने वाला बनाए, आपको भी। दिल तो चाहता है इस पर तफसीली गुफ्तगू हो, लेकिन वक्त इजाजत नहीं दे रहा, सिर्फ इस हदीस का तर्जमा पूरा करके दुआ कर लेते हैं। दूसरी चीज फरमाई, बल कस्द फिल फक्र वल गिना, हमेशा चाहे फकीर हो चाहे मालदार हो, अपने खर्च में एतदाल करना, अपने खर्च करने में एतदाल करना। आमतौर पर हमारे पास चार पैसे आ जाते हैं, हमारी छलांगा छाला बजाना करनी है, अपार से बाहर निकलना शुरू हो जाते हैं, वही गुराबा पे, रिश्तेदारों पे, सो मिस्कीन मोहताज उन पे खर्च करते हैं। और तीसरी चीज, खशियतुल्लाह फिस्सिर वल अलानिया, अल्लाह का डर, चाहे अकेले में हो चाहे मजमे में हो, अल्लाह के डर की वजह से जो गुनाह छोड़ता है वो तकवा है। लोगों के डर की वजह से लोग ही कहेंगे, बाजवा बंदा कुछ ना कुछ तो शर्म कर जाता ना जी, मैं लोगों के डर की वजह से जो गुनाह छोड़ता है ये भी शराफत है, अल्लाह इसको भी उतना ही पसंद करते हैं जैसे अल्लाह के डर की वजह से गुनाह छोड़ा। गुनाह तो छोड़ने वाला बने, अब कुछ शर्म तो की है, बड़ा सोने बुजुर्ग तर्जमा की था माशाल्लाह, कोई से शर्म की थी, अल्लाह को ये हया झिझक शर्म बड़ी पसंद है। तीन चीजें जो तबाह कर देती है, शहर मता हवा मत तबाह वैजाद मर्द की बेनफसी ही बुखल, ये इंसान को तबाह कर देता है। बड़ा मुत्तकी परहेजगार हो लेकिन परले दर्जे का कोई जूस हो,
ये शैतान के तीरों में से एक तीर है, उसके गड़े की मछली है, और काफी बड़ा गुनाहगार है लेकिन सहावत वाला है। हमारा एक बेटा था हाफिज सज्जाद, आजकल माशाल्लाह यूएसए में गया हुआ, वो कहता है शेर का तर्जमा पता की, मैं कहता की होए अपने तर्जमे कटे से, मैं कहता वो की कहना शेर का मतलब है सखी, मैं कहता वाह सुभान अल्लाह की तर्जमा की भाई। तो बहरहाल हर फैमिली में हर बरादरी में माशाल्लाह सखी लोग भी होते हैं, खर्च करने वाले भी होते हैं, दुआ करें अल्लाह हम सबको खर्च करने वाला बनाए। तो तीन चीजें इंसान को तबाह कर देती हैं, शर्ह मुता, हवा मुतदा, ख्वाहिशात का गुलाम, वेजादुल मर्दी बिनफ्सिही, और अपनी बड़ों के चक्करों में जो पड़ा, मैं कीता है, मैं करवाया, मेरे दौर से आया है, मैं कहा रह गया कीता है, मैं बाहर गया से आया है, ये समझ लेंगे इसकी तबाही का वक्त आ चुका है। इसके लिए किसी इंडियन मिसाइल की जरूरत नहीं, किसी फौज पुलिस की जरूरत नहीं, किसी डाकू डुकेरे के लिए, ये खुद ही सारा कुछ खुद ही बन चुका है, ये पूरा बम बन चुका है जिसके अंदर अजब आ जाता है, मैं से है। आपने सुना तीन चीजें इंसान को तबाह कर देती है, सलासुमोहलिका, तीन चीजें हलाक कर देंगी, पहली चीज बुखल, दूसरी चीज अपने नफ्स की ताबेदारी, जो जी में आ रहा है वो करना, और तीसरी चीज खुद पसंदी, मैं कुछ है वहां मेरी तारीफ की जाए, ये तारीफ के काबिल तो अल्लाह की जात है, हम किस चक्करों में पड़े। अल्लाह मुझे आपको इस एक हदीस पर खास तौर पे अमल की तौफीक अता फरमाए। तीन चीजें आपसे पूछूंगा, तीन चीजें इंसान के गुनाहों का कफारा, वो क्या क्या है जरा दोहरा दीजिए। सबसे पहले क्या अर्ज किया जी, सबसे सर्दी में वुजू करना, और नंबर दो जमात के लिए कदम उठा के जाना, और नंबर तीन नमाज पढ़ने के बाद अगली नमाज का इंतजार करना। तीन चीजें इंसान के दराजात की बुलंदी है। नंबर एक, हर को खिलाना पिलाना जो पास है, तकल्लुफात आज के बाद हमने नहीं करने, बोलिए इंशाल्लाह। कोई अपना भैया पूछना पाया था, मेहमान को मुसीबत समझ रखा है हम लोगों ने, बड़ा कुछ जो है और कुछ नहीं, सादा पानी घर में है वो पेश कर, नहीं कोई जाए कावा बना दो, कावे में क्या पानी गर्म ही करना है, बीच में दो पत्ते डाल क्या हो गया। फिर तफसील में चले जाएंगे। तीन चीजें इंसान के दराजात की बुलंदी का जरिया, हर एक को खिलाना पिलाना, हर एक को सलाम करना, और नंबर तीन इफ्शा सलाम इताम ताम व सलातु बिललैल व नास सुनिया, रातों को उठ के रोना रोना, तहज्जुद की तरफ इशारा दिया। और तीन चीजें इंसान को निजात दिलाने वाली हैं, नंबर एक अपने गुस्से को कंट्रोल करना, नंबर एक क्या करना जी, नंबर दो फक्र अपने खर्च करने को कंट्रोल करना, और नंबर तीन अल्लाह से डरना, गुनाहों को कंट्रोल, तीनों में कंट्रोल है, गुस्से को, खर्च को, गुनाह को। क्या कह दिया जरा आप भी फरमा दीजिए, गुस्से को माल खर्च करने में कंट्रोल और गुनाहों में कंट्रोल, अल्लाह से भी डरना, लोगों से भी डरना। तीन चीजें तबाह करने वाली हैं, बुखल और नफ्स की ताबेदारी और खुद पसंदी। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला जो बीमारियां हैं उनसे हमें बचाए, जो खूबी हैं मुझे आपको पूरी मत को ताफरमाए। आखिर दावाना अलहमदुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।